ले जा छागर पाठी बकरी ले जा गुजरातिया बकरी ले जा कथी कथी लेबी बुआ रे? साइकिल मत रे। और कथी? और कुछ ने। और किछो नहीं लेबी? हां भैंस चारू नहीं लेबी? नहीं। असंकल ला की कर पढ़ेला जेबे। ए बाप रे हमरा आर का पढ़ाइत रही है त बोरो ने भेटत रहे एकरा साइकिल लेके स्कूल जेते तत्के ने स्टैंडर्ड भागली ना विद्यार्थी जी की झड़ ले जा विकासी बकरी लोकल बकरी रसी रस खांक ना रे देखी तो हमरो घेर लेते गाड़ियों चले जे रोड में जे चढ़ियो ले क्या हां रे बुआ तू घेर जो ने तोरा हमने वो साइकिल कसे का नहीं तो हमहू जेबे। चल हमर कपाड़ यो हो जाए छे ओए बकरी का मन नहीं है बेचे की बोर ये ई बकरी अपन 5-7 टा बच्चा भैया ले न हां अब देखी ना कल में की आ गेले अरे छाग रो जाए जो संग में बोरिया हां बोकड़ा चीजा दे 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 चल बोर ये ले जा छागर पाठी बकरी गुजरातिया से अमाना चरका उजरा गोला काने देखे छी बकरी के सुना हो भैया सुना ना बकरी बेचै छियै? हां बकरी छागर सब बेचै छियै ना? बकरी बेचे छे छागर बेचे छे पाठी बेचे छे ओकर बच्चा बेचे छे तकर बच्चा बेचे छे से बेचे बच्चा बेचै छियै? हां अच्छा ठीक है बिजनेस शुरू करेला बकरी खोजै छियै गोहाली बनेने छियै ना नया नया? ई गोहाली आए के छी? हां हमरे है बड़ा सुनर गाय बकरी तकरी किसने खा लिया है ते द्वारे कहै छी बकरी किनबै कहेगा कहू त दाम क्या डाले हमरा सब डालिए के है सब सब ये हां सबटा एके बेर में ले दुआरी तब तो अपना बाजारों ने जा पते न रे बेटा ले ले ना बेटा या हां ए कते में पढ़ै छी बौआ? एक में पढ़ै छी? हाँ। अच्छा ठीक है निक से पढ़िया। अच्छा कहां धिया पुता नहीं भेलिया? नहीं भेल बखर 1 साल भेले शादी का। एक साल तब ले हाँ, ली ये। ई बकरी जे 13 टा बच्चा जन्मे छले बुझलिए? बा हां जइया एके बेर में 13 टा बच्चा हाँ। जन्मे या जइया से सैनिटाइजर आरो छिटलिए तइया से और 14 टा दिए लगले ई जानवर सब में लागू होय है कि आदमियों सब में? हमरो साथी तो सैनिटाइजर लगू है कहां बच्चा होय है ज्यादा? आदमी प्रयास करते तब बच्चा है जे की जुलूम आदमी छे यार किया केना बोझे छी लियो चलो चलो अंदर गुहाली घर चलो अरे हाँ रे, सबटा उठ उठा उठ चलो जा ओए लेबे तब ये जेबे नहीं लेबे त नहीं यही कहै छियो ना गुहाली घर बनल है बकरी लेके बिजनेस शुरू करबे कहै छी त अहाँ बाते न मानै छियै? ए उधारी पुधारी नहीं है बकरी से कह देलियो यही सुनु ई गाम में केकरो लग में हमरा उधारी नहीं चाहिए विश्वास बोरे करू। बेच देबो रे हां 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 ओही ठना साइकिल किन लेबे ना रुआ हां बौआ के साइकिल किने का है भाई तो देखे में नीक है। ओ दाम करू दाम अहाँ करबे के हम करबा? ओए बकरी के 3600 एकर 4000 एकर 4500 एकर 4000 3600 ई बड़का के 3600 आ ई छोटका के 4000 एकर विशेषता? एकर विशेषता ई छै ई अहाँ का छागर छी हां ई जे छै से बहुते बकरी अहाँ के दे सकैया तो ई नहीं दे है ई तो सबसे ज्यादा दे है अरे ना? एकर बगैर ई नहीं दे छै। अच्छा ई वाला बात भेला हां ई वाला बात भेले तब उ सब का दाम कहू त उ दुईटा का एकर 4000 एकरो 4000 एकर 4500 एकरो 4000 ओकरो 4000 महंगा नहीं कहै छी हमरा बुझाय अहाँ और नहीं लेबे त छोड़ दियो नहीं लेबे त सुनु न लै छियो देखै छी गुहाली घर बनल है नहीं लेबे त केना के बिजनेस चलता तो पकड़ो ओकर दाम एकर दाम 3600 3600 नहीं 4500 अखनी भखरे कहलिए 3600 आ 4500 ए जवान छे हुई जाय छै ना जवान वाला बात नहीं भेलै आ मन मुर्खी करै छी अब जे नहीं लेबे त ल जाय छै हमरा बाजार हट जाय छै लिए के है त आ जेना दाम कहलिए ना कनी हमरा चक्करो तक्करो लाग गेल कनी मिला के चक्कर आबि गेल तब अहाँ बिजनेस